गर्मियों में या किसी भी मौसम में वेदर चेंज हो जाने के बाद हमें सर्द गर्म हो जाती है। गर्मियों में जब हम घर से बाहर निकलते हैं तो ठंडा पानी, आइसक्रीम या कोल्ड ड्रिंक पी लिया करते हैं, जिससे हमारा गला खराब हो जाता है और हमें सर्दी जुकाम हो जाती है, सर्द गर्म लग जाती है। सर्दी जुकाम एक आम बीमारी है जो अपने आप 3 से 7 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाती है। सर्द गर्म बच्चों और बुजुर्गों को ज़्यादा होती है। सर्दी जुकाम उनको ज़्यादा होती है जिनकी इम्यून सिस्टम बहुत ही कमज़ोर होती है। इनमें कुछ खास सिम्टम देखने को मिलते हैं, जैसे सर दर्द, गले में खराश होना, गले का दर्द, नाक से पानी बहना, छींके आना, बदन दर्द, बुखार तथा थकावट महसूस होता है। ये सभी सर्द गर्म के ही लक्षण हैं। तो चलिए आज हम बताते हैं कुछ ऐसे होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जिसके सेवन से आप कुछ ही दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और बार बार होने वाले सर्द गर्म की समस्या से बिल्कुल ही मुक्त हो जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर शिवशंकर पंडित। आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले और सबसे इफेक्टिव मेडिसिन का नाम है समर कोल्ड के लिए एकोनाइट नेप्लेस। मौसम बदलने के बाद या थोड़ी ठंड हवा लगने के बाद या आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक खाने के बाद आपका गला खराब हो जाए, छींके आने लगे, नाकों से पानी बहने लगे, तो वहाँ ऐसे में आपकी फर्स्ट ड्रग ऑफ चॉइस एकोनाइट होनी चाहिए। ऐसे लक्षण में आप हर 10 मिनट पर 2-2 बूंद अपने जीभ पर एकोनाइट 30 लें। इससे आपको तुरंत लाभ होगा और ठीक हो जाएंगे। इसकी दूसरी मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम। इसमें नाक से अत्यधिक मात्रा में पतला, गर्म तथा जलन करने वाला पानी निकलता है। रोगी को बार बार छींके आती है तथा उसमें हमेशा सुस्ती बनी रहती है। वह हमेशा अपने आप को थका थका सा महसूस करता है और रोगी की बीमारी मिड डे तथा मिड नाइट में और बढ़ जाती है। ऐसे लक्षण वाले रोगी को आर्सेनिक एल्बम 30 दिन में 4 बार सुबह, दोपहर, शाम और रात को 2-2 बूंद ज़बान पर दें। इससे इस तरह की परेशानी उनकी ठीक हो जाएगी। सर्द गर्म के अगली मेडिसिन का नाम है जिल्सिमियम। यह सर्द गर्म समर कुराया की रामबाण औषधि है। अगर आप हर गर्मी के मौसम में सर्द गर्म के शिकार हो जाते हैं तथा गर्मियों में हमेशा सर्दी बनी रहती है तो जिल्सिमियम आप कंटिन्यू 2 महीने तक लें। इससे आप हर साल गर्मियों के मौसम में सर्द गर्म के होने से बच जाएंगे। इसमें सिर में भारीपन, चेहरा लाल व आंखों में पानी भरी रहती है, गले में दर्द और हल्की खांसी देखने को मिलता है तथा रोगी को जाड़ा लगने के बाद बुखार आता है। ऐसे सिम्टम मिलने पर जिल्सिमियम दें। इसके एक्यूट कंडीशन में इसके 30 पोटेंसी को हर 2-2 घंटे पर रोगी के जबान पर 2-2 बूंद टपकाएं तथा बच्चों को इसके 1 बूंद जबान पर दें या मीठी गोली के साथ मिलाकर 4-4 गोली दिन में 4 बार दें। सो दोस्तों, इस वीडियो में कुछ इतना ही। ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ जरूर लाइक करें। नेक्स्ट आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट करें। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी मैं अपना अगला वीडियो डालूँ आपको पता चल जाए। धन्यवाद।